वेलकम दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, अगर आप अभी स्टॉक फ़ोटोग्राफ़ी पर आप फ़ोटोज़ अपलोड करते हैं, डेली फ़ोटोज़ अपलोड करते हैं, जो उन फ़ोटोज़ को फिर अगली वेबसाइट उन्हें रिजेक्ट कर देती है हमारी फ़ोटोज़ को नॉइज़ का कारण बताकर। तो दोस्तों, इसके लिए आज वीडियो है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले तो हम जानते हैं कि नॉइज़ ग्रेन किसे कहते हैं। नॉइज़ ग्रेन का मतलब होता है दोस्तों, आप जब भी किसी जगह पर फ़ोटो खींचते हो तो वहाँ पर लो लाइट होने की वजह से हमारी फ़ोटो में नॉइज़ घुस जाती है। तो दोस्तों, उसे ही नॉइज़ कहते हैं। जो हमारी फ़ोटोज़ को हम 100% जूम करके देखेंगे तो हमें दिखेगी लो लाइट में, जहाँ पर हमने फ़ोटो खींची है हमें छोटे छोटे डॉट्स दिखाई देंगे। उन्हीं को दोस्तों हम नॉइज़ कहते हैं, ग्रेन कहते हैं, जिससे हमारी फ़ोटोज़ अप्रूव नहीं हो पाती स्टॉक फ़ोटोग्राफ़ी साइट्स पर। जैसे शटरस्टॉक पर हमारी फ़ोटोज़ अप्रूव नहीं हो पाती और बिक नहीं पाती। इसलिए दोस्तों हम क्या करें। दोस्तों, इसका जुगाड़ हमने एक बैठाया है जिसके पास मोबाइल नहीं है। ये आजकल हम फ़ोटोज़ मोबाइल से ज़्यादा खींचते हैं, इसलिए हमें मोबाइल में ही करना चाहिए। बेहतर रहेगा मोबाइल में करना, क्योंकि किसी को कंप्यूटर में फ़ोटोशॉप चलाना अच्छा नहीं लगता या कम आता है, तो उससे ये जान नहीं पाते। तो दोस्तों, मैं आज आपको मोबाइल में दिखाकर बताऊंगा कि कैसे हम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपको मैं बता दूं कि आप जितना हो सके उतनी कोशिश करें कि डे लाइट यानी सूर्य की या नेचुरल लाइट, आपके पास कोई सी भी लाइट हो जिसमें अच्छा उजाला रहे, उसी में आप फ़ोटो क्लिक करें, ताकि आपकी फ़ोटो में कोई गड़बड़ ना हो और हमें ये नॉइज़ आए ना। इसलिए हमें डे लाइट में ही खींचनी चाहिए फ़ोटो। अगर नाइट में ही खींची आपने फ़ोटो या उसमें थोड़ी बहुत नॉइज़ आ गई, ग्रेन आ गया, तो उसमें हम क्या कर सकते। तो चलिए मोबाइल में स्टार्ट करते हैं हम। दोस्तों, अगर आप अभी हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो हफ्ते भर में देखने के लिए हर हफ्ता दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं शटरस्टॉक स्टॉक फ़ोटोग्राफ़ी के बारे में वीडियोज़ ऑलरेडी बना चुका हूँ, और आप यहाँ पे मेरे वीडियोज़ देख सकते हैं शटरस्टॉक और भी वेबसाइटों के बारे में। तो दोस्तों, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मोबाइल में, और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हम नॉइज़ को घटा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है फ़ोटोशॉप एक्सप्रेस। दोस्तों, इसे मैंने इंस्टॉल कर रखा है। आप इसे इंस्टॉल करके ये इसकी जो भी अलाउ मांगे इसे अलाउ देना है, परमिशन देनी है स्टोरेज की, और फिर ओपन करके इसमें एक फ़ोटो ले लेनी है। दोस्तों, मैं एक फ़ोटो लेता हूँ। पहले एक फ़ोटो ये लेके आपको मैं अभी दिखाता हूँ इस पर शेयर करके। दोस्तों, मान लीजिए हमारी ये एक फ़ोटो है। दोस्तों, इसमें हम इसे कैसे एडिट करें, तो ये इसमें हम देखेंगे, जूम करके इसमें देखेंगे कि ये देखिए दोस्तों, इसमें नॉइज़ दिख रही है। अगर आप कम रेजुलेशन में देख रहे हैं इस वीडियो को तो आपको थोड़ा दिखाई देने में प्रॉब्लम भी हो सकती है, लेकिन इसमें काफ़ी नॉइज़ है, इधर लाइट कम है इसलिए। तो दोस्तों, ऐसी फ़ोटो आप भी क्लिक करते होंगे जिसमें आपकी फिर स्टॉक फ़ोटोग्राफ़ी एजेंसीज़ रिजेक्ट कर देती हैं फ़ोटोज़ को। तो दोस्तों, इसमें हम सबसे पहले ये 2 लाइन्स दिख रही हैं, 2 लाइन्स है ना, इन पर क्लिक करना है। फिर इसमें ये तीसरा नंबर का ऑप्शन है, इसमें हम क्लिक कर देंगे ल्यूमिनेंस नॉइज़। तो दोस्तों, इसे हम एडजस्ट करेंगे इस लाइन को स्लाइड करके। तो इसमें हमें जितना चाहिए उतना कर सकते हैं हम अपनी फ़ोटो के हिसाब से, और आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे अपने आप सेट कर लेगा थोड़ा थोड़ा। तो इसे हम इस फ़ोटो के अनुसार पूरा कर देंगे। पूरा करने के बाद दोस्तों, इसमें काफ़ी नॉइज़ में सुधार आ गया। तो दोस्तों, अब इसके साइड में एक और ऑप्शन है रिड्यूस कलर का। दोस्तों, इस पर क्लिक करेंगे हम और इससे भी थोड़ा सा देंगे। इसमें हम चाहे फुल भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं होगी। इसे हम फुल कर देंगे, और इसमें हम फ़ोटो में हम देख सकते हैं आप, इसमें अब इतनी नॉइज़ ही नहीं है, इसमें इतनी नॉइज़ है ही नहीं। दोस्तों, अब इसे फ़ोटो को अप्रूव करने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, आप देख सकते हैं पहले ये कैसी थी, आपको दिखाता हूँ मैं। तो ये देखिए दोस्तों, पहले ऐसी थी, अब ऐसी हो गई। तो इसमें थोड़ा दोस्तों फ़र्क पड़ा है, इसलिए ये आपके लिए सही है। और इसे आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं और अपनी गैलरी में सेव कर सकते हैं, और यहाँ से आप अपनी गैलरी में इसे सेव कर लें और इसे अपलोड करें अपने शटरस्टॉक या अन्य वेबसाइटों पे जहाँ पर आप फ़ोटो सेल करते हैं।
तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। दोस्तों अगर आपने अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी कर लें। और दोस्तों ऐसे ही स्टॉक फ़ोटोग्राफी और शटर स्टॉक के वीडियो देखने के लिए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे वीडियो में हफ्ते भर में लाता रहता हूँ, आप देखते रहें इन्हें। धन्यवाद।